मुलगा तिला हाक मारतोय पण तिच्या डोळ्यातले अश्रू थांबत नाहीयेत सध्या हा व्हिडिओ मोठ्या प्रमाणात व्हायरल होतोय ही महिला आहे एक म्हणजे बुथ लेव्हल ऑफिसर सरकारी कर्मचाऱ्यांना सध्या देशभरातील अनेक राज्यांमध्ये आर म्हणजेच मतदार यादी पुनर्पडताळणीची कामं दिली गेली आहेत पण या कामामुळे येणारा तणाव होणारी ओढातात साधनांची कमतरता आणि मतदारांचा निरुत्साह या सगळ्यांमुळे वैतागलेली ही महिला उत्तर प्रदेशातील या महिला शिक्षा मित्र आहेत पण त्यांना आता एस आय आर काम देण्यात आलंय सध्या त्या आपल्याकडे साडेतीन वर्षांच्या मुलाला घेऊन हे काम करतायत ही केवळ फक्त एक महिला नाहीये तर सध्या एस आय आर मुळे बीएलओन येणाऱ्या तणावाचा मुद्दा गाजतोय कारण देशभरात या कामाच्या तणावामुळे अनेक बीएलओंनी आत्महत्या केल्यात तर काहींचा अकाली मृत्यू झालाय गुजरात मध्ये एका बीएलओ न कामाच्या तणावामुळे आत्महत्या करत असल्याची चिठ्ठी लिहून आपलं जीवन संपवलंय त्यामुळे सध्या एसआयआर वरून मोठा वाद सुरू झाला आहे दरम्यान पश्चिम बंगालमध्ये एसआयआर विरोधात आंदोलन सुरू आहे इथं बिएलोनच्या अडचणी समजून घ्याव्यात या मागणीसाठी आंदोलन सुरू आहे पण हे आंदोलन राजकीय असल्याचा आरोप होतोय या आंदोलनाला आता पाठिंबा वाढतोय मन्ना है जानून घे एक डीएम के पास जाने से तो इलेक्शन कमिश्नर के पास फाइट करना कि ऐसे प्रक्रिया को रोके ऐसे प्रक्रिया को, को रोके वो इनके पास आए हैं मान लीजिए एक घटना घटा है एक डीएम के पास जाकर उससे चाहे ये रोके ना ये, रोके, ये तो ये बूझ जानबूझकर बीजेपी इस समय में करवा रहा है जैसे बोले ना सजल घोष कि हमको बीजेपी भेजा है हमको तो लगता है इलेक्शन कमिश्नर को भी बीजेपी भेजा है की ठीक छब्बीस के आगे जाकर ऐसा ही करो बंगाल को बंचल कर दो ताकि यहाँ शायद फूल फूट नहीं हम क्या बोले सही सही समय नहीं है समय सही नहीं है एक महीना में एक महीना में ऐसा ही होता है धर तक थमार फिर पूरा पूरा बीएलओ के सपोर्ट में आए हैं हम अपने साथी के सपोर्ट में आएकेशन सिस्टम को तोड़ एजुकेशन को पढ़ाने नहीं चल रहा है लोग अब क्या बोलते हैं कि सही है गलत है ये सारे सही है लेकिन ये एस आई आर करके पूरा एजुकेशन सिस्टम को तोड़ दिया गया है बी जो काम कर रहा है बीएलओ के ऊपर से जो प्रेशर की बात कर रहा है वो तो इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन इसको लेके बात कर रहा है बात कर रहे हैं कब करेगा और कितना और कितना जान चाहिए इलेक्शन कमीशन को और कितना जान चाहिए और कितना मौत होना चाहिए इलेक्शन कमीशन को तब बात करेगा जो तब फैसला लेगा कब फैसला लेगा प्रोटेस्ट लगातार रखेंगे जब तक कोई फैसला नहीं होगा प्रोटेस्ट चलेगा देखिए हम लोग का यहाँ सीधा सीधी डिमांड था कि जो बी एल लोग काम कर रहे हैं उसमें हम भी थे जून में हमको हटाया गया मैडम को बोल चुके हैं लेकिन वो लोग अपना एजेंडा से हिलना नहीं चाह रहे हमको क्यों हटाया गया वो भी हम बताए बार बार टीचर है कहावानीपुर वन फोर्टी फोर पार्ट हाँ एकदम जून में हमको हटाया गया, गया। क्योंकि हम जब हमने जब पता किया जब हमें बताया गया कि, कि एस का, का काम होगा और उसको इतने महीना एक दिन ए, मतलब एक महीना और डेढ़ महीना के अंदर खत्म करना होगा हम बोले सर इट इज नॉट पॉसिबल एट ऑल ए आर थे तब उन्होंने कहा तुम्हें बेसी बोडो बोल चो तुम बहुत ज्यादा बोल रहे हो क्यों क्योंकि वो नए आए थे और हम लोग दस साल से बीलो के तौर पे काम किए तो हमने अपना एक्सपीरियंस बताया कि इज नॉट पॉसिबल जिस तरह का काम हैवी वे हैवी काम है उससे दिक्कत आएगी इसको कम से कम करने में अच्छा से दुरुस्त तरीका से करने में छह महीना लगेगा लेकिन कोई सुनवाई नहीं उल्टा बोला गया इसको हटा दो क्यों क्योंकि हम ज्यादा क्वेश्चन खड़ा कर रहे हैं लेकिन हमारा भाई अभी भी उसी में है उसका छोटा सा बच्चा है तबीयत खराब हो रहा है कोई देखने जा रहा है हमारे चार पांच बीहलो का डेथ हो चुका है बहुत ही बहुत लोग हॉस्पिटलाइज है हॉस्पिटलाइज है इसका इसका दाई कौन लेगा एस आई आर ला विरोध नाही पण दिलेला वेळ कमी आहे असं बीएलओंचं म्हणणं आहे देशभरातील अनेक राज्यांमध्ये याच तणावामुळे अनेकांनी जीवन संपवल्याचा आरोप होतोय आता या सर्व आरोपांवर निवडणूक आयोग काही कारवाई करणार का असा सवाल उपस्थित होतोय तुम्हाला याबद्दल काय वाटतं कमेंटमध्ये सांगा लोकमतचं सा यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब केलं नसेल तर सबस्क्राईब करायला विसरू नका